तो हाँ गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग में। मैं नाम पवन कुमार है। वीडियो देख रहे हैं पवन राज 098 चैनल पर। तो इस वीडियो में मैं आज ब्लॉग बनाने वाला हूँ और फोटो शूट करूंगा। तो मैं यहाँ पर आया हूँ इस बगिया में फोटो शूट करने। तो अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन वाली घंटी को दबाकर ऑल पे प्रेस कर दें, जाकि मैं वो भी वीडियो डालूं तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए ब्लॉग में आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, सबसे पहला मेरा जो पोज है वो कुछ शेडो टाइप का लेंगे, क्योंकि सनलाइट है वो फेस पे लगेगी। तो आइए हम शूट करते हैं। हाँ। तो अब दूसरा फोटो शूट करेंगे। तो हम यहाँ पर फोटो शूट करेंगे क्योंकि ये लोकेशन मुझे अच्छी लग रही। तो आइए हम करते हैं, कर लेते हैं फोटो। तो गाइस, अब हम तीसरा फोटो शूट करेंगे। तो हमारी ये लोकेशन रही यहाँ पर। तो अभी हम शूट करेंगे, क्लिक कर लेते हैं। आइए तो चलिए। शायद से तो गाइस, ये हमारी चौथी फोटो है। तो हम यहाँ पर शूट करेंगे। तो आइए जल्दी क्लिक कर लेते हैं। जाता है। पार्ट को करेंगे। तो आइए हम लोकेशन देख लेते हैं यहाँ पर कहाँ पर ठीक रहेगी। तो हम, क्योंकि हम बैठने वाला फोटो शूट करेंगे, तो हमें लोकेशन अच्छी मिल गई। तो हम यहीं पर भी क्लिक करते हैं। तो आइए क्लिक कर लेते हैं। तो गाइस, हमारी ये वीडियो कैसे लगी आपको, ये कैसा हमारा ब्लॉग लगा, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी वीडियो आपको मतलब हर वीक में मिलती रहेंगी। तो अब हम जा रहे हैं घर पे। तो किसी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इसी वीडियो से रिलेटेड। तब तक के लिए बाय बाय।